बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ये छत वाला पंखा है, इसके कनेक्शन जो है ना किस तरह करेंगे ये कैपेसिटर के। तो सबसे पहले इसकी जो है ना हम शॉर्ट चेक कर लेंगे। शॉर्ट चेक करने के बाद जो है ना हम इसका कैपेसिटर लगाएंगे, एक साथ जो हम बॉडी पे लगा देंगे। पंखा शॉर्ट नहीं है तो हम ये कैपेसिटर किस तरीके से लगाएंगे उसका कार समझाऊंगा मैं आपको। ये दो स्टार्टिंग की तारें हैं, ये दो रनिंग की तारें हैं। एक स्टार्टिंग की तार को पकड़ लेंगे और एक रनिंग की तार को पकड़ लेंगे और इसको आपस में मिला देंगे इस तरह। ये मिला के एक जो है ना कॉमन बन जाएगी। उसके बाद ये दो तारें बचेंगी तो हम ये जो है ना कैपेसिटर पे लगा देंगे। ये हमने स्टार्टिंग की तार लगा दी और इसके बाद ये रनिंग की तार है, हम ये कैपेसिटर पे लगा देंगे इस तरह। इससे हम इसका चक्कर भी चेक कर लेंगे कि चक्कर सीधा है या उल्टा है। यहाँ पे लगा रहे हैं, चक्कर चक्कर जो है ना ये उल्टा बता रहा है तो हम ये दोबारा तारे खोल के इसका जो है ना चक्कर सीधा करेंगे। चक्कर इसका किस तरह सीधा करना है वो आपको मैं तरीकाकार बताऊंगा। ये जो स्टार्टिंग की तार है, ये ये जो हमने कॉमन बनाई थी, ये स्टार्टिंग की तार खोल के जो कैपेसिटर पे लगी हुई है स्टार्टिंग की तार, इसको भी खोल लेंगे। खोल के इसको ऊपर ले आएंगे, जो ऊपर लगी हुई थी इसके तार ये नीचे ले आएंगे। ये दो तारों को मिला देंगे आपस में, जो कैपेसिटर खोली थी नीचे। इससे हमें पता चल जाएगा कि चक्कर सीधा है या उल्टा है। तो आप चक्कर जो है ना इसका सीधा हो गया है। लोड भी रनिंग पे आ गया है, रनिंग वाली तार पे, रेड कलर की तार पे। ये हम सीरियल बोर्ड पे चला रहे हैं। सीरियल बोर्ड पे चल रहा है ये। अब हम इसके कनेक्शन करेंगे, जो बाहर से हमने जो ये मेन तार निकाली हुई है, हम इसी तार पे जो है कनेक्शन करके दिखाएंगे आपको। जो तार आई हुई है बाहर, दो तार हैं, जो कॉमन वाली जो तार है हम इस पर लगा देंगे। इसको यहाँ पे टेप कर देंगे। टेप हो गया। इसके बाद एक तार बची जो ऊपर से आ रही थी मेन, ये जो रनिंग वाली तार है लोड वाली, ये हम तार वहाँ पे लगा देंगे। और ये स्टार्टिंग वाली तार पे नहीं लगाना, ये जो है ना रनिंग वाली तार पे लगाना है।
हम इस तरह सबको टेप कर देंगे। दोस्तों हमने ये तारों पे टेप कर दी है। ये प्लास्टर भी पैक कर दिया ताकि कोई ये ताकि तार बॉडी को टच ना हो। हम इस तरह इसको इधर पैक कर देंगे तारों को। इस तरह तारों को पैक करके फिर टेप लगा देंगे यहाँ पे ताकि ये बाहर ना निकले। दोस्तों हम ये डायरेक्ट बिजली पे चला रहे हैं। ये आप इसकी जो है ना स्पीड चेक करें। पहले हमने सीरीज बोर्ड पे चलाया थी, अब हम जो है ना इसको डायरेक्ट बिजली पे चला रहे हैं। ये देखें कितनी स्पीड है इसकी डायरेक्ट बिजली पे। और यही तरीकाकार होता है इसके कनेक्शन करने का। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने का शुक्रिया। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। खुदा हाफिज़।